चलो दोस्तों, आज एक मजेदार गेम खेलते हैं। हमें मंजूर है। मैं तो ये वाला पीऊंगी। ओ, इसका टेस्ट तो बहुत ही बेकार है। चलो बताओ, तुमने किस चीज का फ्लेवर पिया है? वो मुझे तो ये प्याज का फ्लेवर लग रहा है। नहीं, तुमने गलत बताया है। तुम पीछे हट जाओ, तुमको कुछ नहीं मिलेगा। मुझे तो वही अच्छा लग रहा है जो उसने पिया था। मैं तो यही पीऊंगी। बहुत खराब टेस्ट है। ये तो मुझे पक्का सड़ा हुआ आलू लग रहा है। अरे तुमने तो सही बताया। तुमको मिला एक लिफाफा, उसमें जो भी कुछ है अलग देख लो। दूसरा कोई आए जल्दी। मैं तो दूसरे नंबर वाला ही चुनूंगी। वह मुझे तो ये बहुत ही अजीब लग रहा है। मुझे तो लीची लग रहा है। वह मुझे तो एक पर्ची मिली। लिफाफे के अंदर देखते हैं इसमें क्या निकलता है। ये लो, तुम्हें तो एक क्रीम मिली है और अब तुम खूब लगाओ। ओह, मैं तो खूब लगाकर अब बहुत ही गोरी हो जाऊंगी और फिर अपने बॉयफ्रेंड से मिलाने जाऊंगी। खूब मजा आएगा। अब तो तब तक आप लोग लाइक सब्सक्राइब कमेंट मार दो। मेरे चैनल